अस्सलामुअलैकुम। आज शाम रात से 15 मई के दौरान एक नया मगरबी ट्रफ वतन अजीज़ को मुतासर करेगा, जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का सबब भी बनेगा। याद रखें, हम एक ऐसे दौर में दाखिल हो चुके हैं जिसमें बाकायदा सिलसिला असरअंदाज होने का इम्कान नहीं है। जिन इलाकों में बारिश होगी वहाँ पर लोकल एक्टिविटी का असर ही होगा। वक्त से पहले ही हब्स का आगाज़ हो चुका है, इसकी वजूहात पर भी बात करेंगे। आने वाले सिलसिले से जनूबी पंजाब, शुमाली सिंध, वस्ती सिंध के इलाके, इसके अलावा शुमाल मशरकी वस्ती जो बलूचिस्तान के इलाके हैं, इसके अलावा वस्ती और शुमाली पंजाब, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में बादलों की तश्कील के इम्कानात मौजूद हैं। आंधी और गरज चमक के साथ कहीं हल्की, कहीं मुतदिल तो कहीं तेज़ बारिश रिकॉर्ड की जाएगी। ये ऐसा दौर है, इसमें जो बारिश का इन्हसार है वो थंडर सेल की शिद्दत पर होता है। एक ही शहर के कुछ हिस्से में बारिश हो जाती है, बाकी इलाकों में बादल बगैर बरसे भी गुजर जाते हैं, या उनकी डेवलपमेंट की हरकत है वो दूसरी सिमत में रहने की वजह से वो साइड से ही गुजर जाते हैं। तो ये सूरत हाल बन सकती है। हाँ, आने वाले दिनों के दौरान जहाँ बारिश हो जाएगी वहाँ पर ठीक है, जहाँ नहीं होगी वहाँ पर हम गलत होंगे। गर्मी से सताई अवाम अब गर्मी का गुस्सा हम पर ही निकालेगी। बहरहाल, हम गुज़श्ता 24 घंटों की मौसमी सूरत हाल पर नज़र डालें तो मुल्क के बेशतर मकामात पर जो मौसम है वो ज़्यादातर खुश्क रहा था। हम सिंध, पंजाब के कुछ वस्ती और जनूबी इलाके, शुमाली पंजाब के इलाके, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में, पख्तूनख्वा के इलाकों में बादलों की तश्कील हुई, जो कि महदूद इलाकों में बारिश का सबब बने। गुज़श्ता रोज़ सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत तुरबत में 47 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि लसबेला में 46 डिग्री सेंटीग्रेड, सिब्बी, जैकबाबाद, दादू और गवादर में 45 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये दर्जा हरारत मामूल से ज़्यादा थे। पंजाब के अक्सर मकामात पर जो दर्जा हरारत है वो मामूल के आसपास रहे, लेकिन गर्मी की शिद्दत ज़्यादा रही, जिसकी बड़ी वजह हब्स की शिद्दत बढ़ना है। दर्जा हरारत जो है वो तो हकीकी दर्जा हरारत तो मामूल के मुताबिक या मामूल से कम रिकॉर्ड किया जा रहा है, लेकिन जो महसूस किया जाने वाला दर्जा हरारत है वो ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपको शदीद गर्मी महसूस हो रही है। इसकी वजह वक्त से पहले ही मशरकी ट्रफ का बन जाना है, जिस बारे हम आगे चलकर बात करते हैं। अगर हम सैटेलाइट इमेज पर नज़र डालें तो इस वक्त पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर आपको मतला साफ दिखाई दे रहा होगा। कुछ हल्के फुल्के बादल यहाँ पर जो है वो कश्मीर के इलाकों में मौजूद हैं, जबकि बलूचिस्तान में यहाँ पर भी हल्के फुल्के बादल देखे जा सकते हैं, जबकि खालिस्तान पर भी बादलों का एक झुंड मौजूद है जो कि यहाँ पर बारिशों का सबब बना था और आगे की तरफ अब निकल रहा है। बाकी पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर आपको मतला साफ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पर मौसमी सिस्टमों की, तो नया मगरबी सिलसिला इस वक्त अफ़गानिस्तान और ईरान के मुल्का इलाकों पर मौजूद है, जिसके बादल आपको अभी सैटेलाइट इमेज पर बलूचिस्तान में दाखिल होते दिखाई दिए थे। आज दिन के दौरान भी बलूचिस्तान, सिंध, इसके अलावा जनूब मशरकी पंजाब के इलाकों में डेवलपमेंट के इम्कानात मौजूद होंगे। इसकी सबसे बड़ी वजह तो एक यहाँ पर जो है वो सर्कुलेशन है, जो कल भी यहाँ पर मौजूद था। कल भी कुछ इलाकों में बादल तश्कील पाए, बारिश का सबब बने। इसके अलावा एक सर्कुलेशन यहाँ पर शुमाल मशरकी भारत के इलाकों पर मौजूद है। यहाँ से एक ट्रफ जैसी सूरत हाल जो है वो यहाँ पर बनी हुई है। अब यहाँ से जो नमी है वो पहुँच रही है। ये ट्रफ अमूमन हमें मानसून में बनते दिखाई देती है, लेकिन ये आने वाले दिनों के दौरान भी यहाँ पर ये बने रहने के इम्कानात मौजूद हैं। ये बारिशों का सबब तो नहीं बनेगी। जब कोई मगरबी सिलसिला आ जाएगा फिर नामालूद हवाएं इश्तराक करके बारिश का सबब बनेगी। वैसे ये मकामी तौर पर बादलों का सबब नहीं बनेगी, क्योंकि बलई फ़ज़ा में आने वाले दिनों के दौरान एक हाई प्रेशर आने वाला है। आपको पहले आगाह कर चुका हूँ कि उसकी जो शिद्दत है वो 16 या 17 मई से यहाँ पर बढ़ जाएगी, जो कि तकरीबन 10 दिन तक भी यहाँ पर रह सकता है। जो अगले 10 दिन जो होंगे वो यहाँ पर ज़्यादातर इलाकों में मुकम्मल मौसम खुश्क रहेगा। कुछ निचली सतह पर नमी मिल जाने से लोकल एक्टिविटी हो जाए तो इसमें अनहोनी बात नहीं है, लेकिन वसी पैमाने पर कोई बाकायदा सिलसिला असरअंदाज हो इसका इम्कान दिखाई नहीं दे रहा। यहाँ पर एक अपर एयर सर्कुलेशन अभी भी मौजूद है। अभी तक कोई समुद्री तूफान बनने का इम्कान दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन आने वाले दिनों के दौरान कुछ एक्टिविटी बढ़ने के इम्कानात यहाँ पर मौजूद हैं। बहरे अरब के जो जनूबी हिस्सा है इन इलाकों में जो है वो एक्टिविटी बढ़ सकती है, और यहाँ पर जो है वो खलीज बंगाल के इलाकों में भी यहाँ पर जो है वो एक्टिविटी बढ़ने के इम्कानात मौजूद हैं, जो कि बांग्लादेश, म्यांमार के इलाकों में बारिश का सबब बनेंगे। लेकिन वसी पैमाने पर भारत और
पाकिस्तान के इलाकों में बारिशें हों, अभी इसके इम्कानात काफ़ी कम दिखाई दे रहे हैं। लेकिन 20 के बाद जो 25 का 20 के बाद जो तकरीबन 25 तक तो कोई खातर खा बारिश का इम्कान है, लेकिन 25 के बाद कुछ इम्कानात यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि कोई सिस्टम, मगरबी सिस्टम जो है वो असरअंदाज हो और नमनूद हवाओं से इश्तराक करके बारिश का सबब बने। अभी जो एंटी साइक्लोन है वो यहाँ पर जो है वो बना हुआ है। हाई प्रेशर जो है वो इस वक्त हमें यहाँ पर जो है वो देखने को मिल रहा है, जो कि आने वाले दिनों के दौरान पाकिस्तान के करीब आएगा और कई दिन तक ये पाकिस्तान के ऊपर जो है वो इसके रहने के इम्कानात मौजूद हैं, जिसकी वजह से इन इलाकों पर मौसम जो है वो मुसलसल साफ़ और खुश्क रहने का इम्कान भी रहेगा। अगर ये ट्रफ थोड़ा सा पीछे हट जाती है तो तवक्को की जा सकती है कि आपको खुश्क गर्मी देखने को मिले, लू का एहसास हो, हब्स से जान छूट जाएगी। अगर ये ट्रफ बनी रहती है तो फिर यहाँ पर आपको शुमाल मशरकी पंजाब के इलाकों में गर्मी के साथ साथ यहाँ पर हब्स का सामना भी करना पड़ेगा। हवाएँ ना होने के बराबर रहेंगी, जिसकी वजह से आपको हब्स की जो शिद्दत है वो बढ़ी हुई यहाँ पर महसूस हो सकती है। बहरहाल इन तमाम तर मौसमी सिस्टमों के ज़ेरे असर अगले 24 घंटों के दौरान क्या मौसमी सूरत हाल रहेगी, इस पर नज़र डालें तो फ़िलहाल तो पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर किसी खातर खा मौसमी हलचल की तवक्को आज दिन के दौरान भी नहीं है। यहाँ पर चित्राल, मलम जब्बा, नारान, कागान के इलाके शामिल हैं। गिलगित बल्तिस्तान और यहाँ पर मुजफ्फराबाद, वादी नीलम के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा बात कीजिए रावलाकोट, अनंतनाग, श्रीनगर, बांदीपुरा, कुपवाड़ा, ये जो कश्मीर के इलाके हैं, इलाकों में बादल बनने के इम्कानात मौजूद होंगे, जो कि महदूद इलाकों में बारिश दे सकते हैं। बाकी कोई सफ़ेद पर डेवलपमेंट होने का इम्कान रहेगा, जो कि महदूद इलाकों में पख्तूनख्वा के मकामात पर चंद मकामात पर बारिश का सबब बन सकती है। खुजदार, बारखान के इलाके शामिल हैं, बेला, लसबेला, इसके अलावा जाफराबाद, डेरा बुगटी, आस पास के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर डेवलपमेंट के इम्कानात मौजूद हैं, जो महदूद इलाकों में बारिश का सबब बनेगी। अगर यहीं से बादल सिंध में दाखिल होते हैं तो सिंध के भी महदूद इलाकों में बारिश का सबब बन सकते हैं। यहाँ पर सर्कुलेशन मौजूद है, तो जनूब मशरकी पंजाब और शुमाल मशरकी सिंध के इलाकों के साथ साथ यहाँ पर राजस्थान के इलाकों में भी बादल बनने का इम्कान मौजूद होगा, जो कि चंद एक मकामात पर बारिश का सबब बन सकती है। अब अगला सिलसिला जो असरअंदाज होगा आज शाम रात से 15 मई के दौरान, तो उसके असरात से यहाँ पर वस्ती और जो जनूबी पंजाब के इलाके हैं, इसके अलावा जो शुमाल मशरकी हमारे पास बलूचिस्तान है, ये इलाके जितने भी हैं, इन इलाकों में डेवलपमेंट का इम्कान कुछ ज़्यादा रहेगा। उसकी वजह आपको अभी बताया है कि जो ट्रफ है वो इन इलाकों पर रहेगी, तो नमी का जो ज़्यादा सपोर्ट रहेगा वो यहाँ पर रहेगा, जिसकी वजह से बादल बनने के इम्कानात यहाँ पर मौजूद होंगे। अगर यहाँ पर बादल हरकत करते हुए आगे बढ़ते हैं तो फिर इन शुमाली पंजाब के इलाकों में भी बारिश का सबब बन सकते हैं। खित्ता पोठवा, रावलपिंडी, इस्लामाबाद के इलाकों में टुकड़ियों की शक्ल में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। बाकी भारी बारिश, फैली हुई बारिश इन इलाकों में भी इम्कान नहीं होगा। यहाँ पर जनूबी और वस्ती पंजाब के इलाकों में भी जहाँ पर थंडर सेल ताकतवर रहेगा वहाँ मूसलाधार बारिश हो जाएगी। बाकी इलाकों में आपको मट्टी खाने का मौका मिलेगा, तेज़ आंधी आपको देखने को मिल सकती है, दरख्तों को नुकसान पहुँच सकता है। सोलर सिस्टम वाले भाइयों को जो है ना वो इस दौरान एहतियात करनी चाहिए। उसके बाद चंद दिन के लिए मौसम खुश्क हो जाएगा। मुमकिन है कि तकरीबन 2 हफ्ते तक कोई खातर खा मगरबी सिलसिला असरअंदाज ना हो। आपको पहले आगाह कर चुका हूँ कि ईद के दिनों में भी यहाँ पर कुछ शुमाली इलाकों में हल्की फुल्की एक्टिविटी के इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन बाकी जितने भी इलाके हैं, इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर ईद के दिनों में गर्मी की लहर का असरअंदाज रहना जो है वो दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर शदीद गर्मी के इम्कानात ईद के दिनों में भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे। MJO वेव पर नज़र डालें तो इस वक्त ये दायरे के अंदर है और काफ़ी हद तक ये वीक है। आने वाले दिनों के दौरान ये वेस्टर्न पैसिफिक पर काफ़ी हद तक मजबूत होती दिखाई दे रही है। उसके बाद ये आगे बढ़कर फेज़ 8, फेज़ 1, उसके बाद ये फिर दायरे के अंदर दाखिल होती नज़र आ रही है। याद रखें अब सीज़न चेंज हो चुका है। अब हमारे पास जो MJO वेव की सपोर्ट होगी वो फेज़ 2 से फेज़ 4 के दरमियान में रहेगी। 5 तक भी इसके मैरीटाइम कॉन्टिनेंट पर भी अगर MJO वेव की सपोर्ट रहे तो खलीज बंगाल में सिस्टम तश्कील पा जाते हैं। मगर इस वक्त जो हमारे पास ट्रेड विंड्स हैं वो काफ़ी हद तक कमज़ोर हो चुकी हैं। तो आने वाले दिनों के दौरान जो सपोर्ट रहेगी MJO वेव की वो फेज़ 2, 3 और 4 तक ही रहेगी। जब तक ये फेज़ 2, 3, 4 तक नहीं आती तब तक हमें मशरिक़ से भी भरपूर नामालूद हवाओं की सपोर्ट काफ़ी हद तक कम मिलेगी, जिसकी वजह से बारिशों में कमी बनी रह सकती है। मैं आपको पहले आगाह कर चुका हूँ, पिछली वीडियो में जो कल शाम को बताया था उसमें तफसीली तौर पर समझाया है कि हमें जो मुतासर करता है वो हमेशा
जो न्यूट्रल एल नीनो पैटर्न है वो हमें मुतासर करता है। एक तो जो सीजनल लो प्रेशर है वो काफ़ी हद तक कमज़ोर हो जाता है, जबकि जो ग्लोबली हाई प्रेशर है वो पाकिस्तान के करीब रहता है, और ऊपरी सतह पर भी जो हाई प्रेशर हैं वो आते जाते रहते हैं, जिसकी वजह से जो इसके अलावा ट्रेड विंड्स होती हैं वो काफ़ी हद तक वीक हो जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, तो वो भी शिद्दत के साथ असरअंदाज नहीं हो सकती, जिसकी वजह से जो बारिशों में कमी है वो बनी रहती है। अब ये बारिशों में कमी तब तक बनी रहेगी जब तक ये पैटर्न चेंज नहीं होता। अगर एल नीनो पैटर्न आ जाता है तो फिर तवक्को की जा सकती है कि अगस्त और सितंबर में जाकर मानसून कुछ अच्छा बरसे। जून में भी बारिशों का इन्हिसार एमजीओ वेव की सपोर्ट पर होगा। एमजीओ वेव की सपोर्ट अगर जून में भी ना रही तो कई इलाकों में मौसम खुश्क रहने के इम्कान होंगे और तवील गर्मी आपको बर्दाश्त करना पड़ेगी। जो बारिशें होंगी वो लोकल एक्टिविटी के सबब से होंगी, कोई वसी पैमाने पर सिस्टम बरह रास्त असरअंदाज हो या बाकायदा तौर पर प्री मानसून का कोई सिलसिला असरअंदाज हो, इसके इम्कानात नहीं होंगे, जिस बारे हम वक्तन फ़वक्तन बात करते रहेंगे। और ये पैटर्न कब चेंज होगा अभी इसके बारे में कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है, लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक कम अज़ कम अगले 6 हफ्तों तक कोई खातिर खा इसमें बदलाव होता दिखाई नहीं दे रहा।